A very good afternoon to all of you. Assalamu alaikum. On behalf of administration of district, it's my distinct honor and pleasure to welcome Honorable Lieutenant Governor Shri Manoj Sinhaji sir and other dignitaries to this inaugural function today. The presence of VVIP and other dignitaries is a testament to the commitment of triggering a new era of development and progress in this sector at a place where people of diverse backgrounds, languages, and faiths have coexisted peacefully for centuries. Sir, we understand and affirm that your administration is committed to empowering the people of J&K through a mechanism that works for advantage to everyone. Ladies and gentlemen, the major highlight of today's program is inauguration of a transit accommodation at the site where we are right now and e-inauguration of two more sites, one at Shopian and other at Gandharbal. I request worthy Deputy Commissioner Baramulla, Dr. Sarish Asgar, to formally welcome the guests and share her thoughts on the occasion. Madam Sarish Asgar. Shri Manoj Sinha ji, Honorable Lieutenant Governor, Jammu Kashmir. Madam Safina Beg ji, DDC Chairperson Baramulla, Shri Arun Kumar Mehta ji, Worthy Chief Secretary J&K, Shri Shailinder Kumar ji, Principal Secretary R&B J&K, Shri Vijay Bhiduri ji, Divisional Commissioner Kashmir, Shri Vijay Kumar ji, ADGP Kashmir, Mr. Nazim Zia, Secretary DMRR, Vivek Gupta ji, DIG North Kashmir, Tawseef Sahab, SSP Baramulla, Relief Commissioner, all district officers, Kashmiri Pandit, brethren, civil society, media, ladies and gentlemen, a very, very good evening. Namaste, Aadab. I, on behalf of the District Administration Baramulla, welcome Shri Manoj Sinha ji, Honorable Lieutenant Governor, UT of Jammu Kashmir, to Baramulla. Sir, Baramulla mein aapka hardik swagat hai, abhinandan, khushamdeed. Sir, jaise ki aap jante hain ki Baramulla jaise samvedanshil, sensitive border district mein, aapke aane ke baad humne safalta ke kai naye ayam tay kiye hain. आपकी लगातार गाइडेंस मोटिवेशन और निर्देश अनुसार सर हम हर क्षेत्र में चाहे खेती हो पशुपालन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हो या बेसिक सेवाएं जैसे हेल्थ एजुकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर इत्यादि हमने सैचुरेशन अप्रोच को लागू करने की कोशिश की है आपके और चीफ सेक्रेटरी सर की लगातार मॉनिटरिंग का ही असर है कि सर आज इन दो वर्षों में इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी 75 से 98.6% पहुँची है इम्यूनाइजेशन 74% से 100% मिल्क डेफिसिट से आज हम मिल्क सरप्लस हुए हैं एप्पल प्रोडक्शन 300,000 मीट्रिक टन से आज 500,000 मीट्रिक टन्स हुआ है ऑयल प्रोडक्शन जो 20,000 क्विंटल्स था आज 80,000 क्विंटल्स हुआ है सारे आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन को हमने एनरोलमेंट करके DSE के सर्वे से पता चलता है कि बारामूला हाइएस्ट एनरोलमेंट ड्राइव की है IMR हो MMR हो SAM या MAM बेबीज हो उन सब का जो दर है वो बहुत तेज़ी से गिर रहा है सर हम सिंगल से डबल क्रॉपिंग की तरफ जा चुके हैं मस्टर्ड कल्टीवेशन हो हनी इंटीग्रेटेड फार्मिंग हो इन सब ने हमने नई अप्रोच को अपनाया है 70,000 महिलाएं हमारी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की हमारे साथ जुड़ी हुई हैं ई गवर्नेंस में भी सर हमने बहुत ज़्यादा इनिशिएटिव्स पूरे J&K में लिए और बारामूला में भी जिसकी वजह से ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी में हम एक नेक्स्ट लेवल तक पहुँच पाए हैं कैपेक्स बजट जो 2020-21 में 237 करोड़ था आज 8 गुना बढ़ के 1500 करोड़ केवल बारामूला का ही हुआ है जिसकी वजह से हमने 1500 काम सर इस साल पूरे किए इसी के फलस्वरूप सर आज 5 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स में बेस्ट परफॉर्मेंस अवार्ड सर ऑलमोस्ट 25 करोड़ के बारामूला ने जीते हैं और सर ये बताते हुए मुझे बड़ा ही हर्ष और उल्लास हो रहा है कि आपकी लीडरशिप से बारामूला को हाल ही में प्रधानमंत्री जी ने PM एक्सलेंस अवार्ड भी सिविल सर्विसेज डे पर पुरस्कृत किया है सर सर जैसे कि आप कहते हैं कि देश के विकास के लिए राज्य का विकास ज़रूरी है और राज्य के विकास के लिए
जिले का विकास जरूरी है सर, उसी भावना से हमारी पूरी टीम कार्यरत है। आज ट्रांजिट एकोमोडेशन जो खजबाग बारामूला में भी हमने आपके दिए गए आदेश अनुसार सर DMRR डिपार्टमेंट और R&D एग्जीक्यूटिंग एजेंसी के द्वारा 40 करोड़ की लागत से 21 ब्लॉक सर बना रहे हैं जिसमें 336 फ्लैट्स हैं। आज सर आज आपके कर कमलों द्वारा सर 192 फ्लैट्स जिसमें सर 12 ब्लॉक्स हैं उनका उद्घाटन होगा सर। सर रिमेनिंग 8 ब्लॉक्स शैल ऑल्सो बी कम्प्लीटेड इन अ टाइम बाउंड मैनर बिफोर जुलाई दिस ईयर। सर इन दिस 75th ईयर ऑफ अमृत काल ऑफ आर इंडिपेंडेंस अंडर योर डायनामिक लीडरशिप टीम JNK गेट्स इंस्पायर्ड बाय योर कमिटमेंट एंड विजन एंड वी अश्योर यू सर दैट वी विल स्ट्राइव टू टेक दिस ड्यूटी टू द नेक्स्ट लेवल ऑफ गवर्नेंस ऑफ योर विजन। थैंक यू सर।